देखो, रात को जंगल के रास्ते मैं अपने घर की तरफ जा रहा था, लेकिन तभी मुझे सुनसान जंगल के अंदर एक कार दिखाई देती है। और ये कार कोई मामूली कार नहीं थी, क्योंकि ये तो एक बहुत ही महंगी सुपर कार थी। और उसके बाद मैं उस कार को लेकर सीधा अपने घर आ गया। और दूसरे दिन मैंने उस कार को अपने घर से बाहर निकाला। शहर के सारे लोग बस मेरी कार को ही देख रहे थे, क्योंकि उन्होंने इससे पहले इतनी खतरनाक सुपर कार नहीं देखी थी। लेकिन तभी मुझे कुछ पुलिस वालों ने रोक लिया और वो पूछते हैं कि तुम ये सुपर कार कहाँ से लेकर आए। तो मैंने उन्हें बता दिया कि ये सुपर कार मेरे दोस्त ने मुझे दी है, क्योंकि उसके पास बहुत सारी सुपर कार्स हैं। और उसके बाद उन्होंने मुझे जाने को कहा। ये सब हो जाने के बाद मैं सीधा अपने घर आ गया। और हाँ, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि लाइक एंड सब्सक्राइब बिल्कुल